बर्तमान बड़ खबर पुणी आसुची पाणीपाग को नहीं नुआ अपडेट। आज बात्या रूप नेब लघुचाप एसबू जिले में प्रबल चेचिब पुणी भय बढ़ाऊँच बात्या सित्रांग कालीठू बदल पाग बहिब प्रबल वर्षा सह भीषण पवन बात्या देखाइब कराल रूप उत्तर में मुंड पिटुची बात्या सित्रांग पवन बेग 220 रु 250 ओडिशा रे खसी हुई बांग्लादेश रे माड़ हेबो बात्या। लो फ्रेंड्स मु सकते आपण देखुचंती आजिरो ताजा खबर तेबे याकु नै संपूर्ण डिटेल्स इन्फॉर्मेशन जानिबा ता पूर्वरु वीडियो गोटे लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांगो साथी मानकु वीडियोटी को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुवा वीडियो देखुचंती पूर्वरु केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करनाती तेबे हाथी चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुआ बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे समुद्र रे दाना बांधुची संभाव्य बात्या सित्रांग एबे यह केंद्रीय बंगोपसागर रे घनीभूत होई लघुचाप रूप नहीं सारिछि। तेबे आगामी किछि घंटा रे यह अवपात और परे गभीर अवपात रूप नेब। यह प्रभाव रे राज्य रे आसंता काली ठारू वर्षा पवन आरंभ होई जिवो। एथि सहित पाणीपाग केन्द्र पक्षरु विभिन्न जिला को वार्निंग जारी होइछे। पाणीपाग केन्द्रर सूचना अनुसार संभाव्य बात्या सित्रांग ओडिशा रे स्थलभाग छुई पारे। जदि यह रिकर्व करे तेबे पश्चिमबंग बांग्लादेश को मुहाई पारे बात्या। तथापि राज्य में लगी भीषण वर्षा पवन यह प्रभाव में आसंता काली राति उपकूलवर्ती जिले में वर्षा पवन आरंभ हो। पुरी जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा और भद्रक में प्रबल वर्षा होबार संभव रही है। एसबू जिलागुड़ी येलो वार्निंग जारी कर 24 रु 25 तारिख भितर ओडिशा उपकूल दे बात्या अतिक्रम करने समय उपकूल में भारी वर्षा होबार संभव रही है। तेबे वर्षार परिमाण बढ़िबा सहित पवन भी बढ़िबो। तेणु 24 रु 28 तारिख सावधान। 24 तारिख में 5 जिले में अति प्रबल वर्षा होबार संभव रही है। एथिमे ऑरेंज वार्निंग जारी कर जाइछे। सेहि सब जिलागुड़िक है जगतसिंहपुर, कटक, केन्द्रापड़ा, भद्रक और बालेश्वर। या सहित उपकूल जिला जहाँकि पुरी में वर्षा पवन लगी रहिबो। या 25 तारिख में उत्तर उपकूल 3 जिले में भद्रक, बालेश्वर और मयूरभंज जिले में प्रबल वर्षा सह तटवर्ती अंचल में घंटाप्रति 80 रु 100 किलोमीटर बेगर बहिब पवन एने आकलन करिछि पाणीपाग केन्द्र। 7 जिला को हाई अलर्ट रखिछि पाणीपाग विभाग। तबे सेहि सब जिलागुड़िक हेउछि खोर्धा, जगतसिंहपुर, पुरी, गंजाम, भद्रक, केन्द्रापड़ा और बालेश्वर। तेबे यह सबू 7टी जिलार जिलापाल को सतर्क रहिबा निर्देश दैछंती एसआरसी। आवश्यक पदक्षेप नेबा सह लोकଙ୍କୁ सचेतन रहिबाको चिठी उल्लेख कर जाइछे। सेपटे समस्त स्वास्थ्य विभाग को चिठी कर जाइछे जहाँकि आवश्यक परिमाण में साप विष निरोधी वैक्सीन रखा परामर्श दि जाइछे। एपटे समस्त सरकारी कर्मचारी छुट्टी बातिल कर जाइछे। 24 रु 28 सावधान रहिबाको परामर्श दि जाइछे। आज राति सुधा समस्त मत्स्यजीवी को समुद्र तटवर्ती को फेरी आसवा निर्देश रही है। तेज ये बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बात्या को नहीं लाटेस्ट अपडेट रिपोर्ट। आग को नुआ रिपोर्ट पर आम चैनल सहित जोड़ी रही। तो फ्रेंड्स पुणी देखा आउ एक नुआ भिडियो से पर्यंत मु रही जय जगन्नाथ।